अरे बाप रे, ये तो घड़क गया। ऐसा मत करो, मेरी जान, जेली खराब हो जाएगा। मैं तो चाह रहा हूँ कि जेली खराब हो जाए। छोड़ दो ना, जेली मुझे खाना है। छोड़ूंगा नहीं, फोड़ूंगा आज इस जेली को। सारा जेली खराब करके चला गया। चलो इसी को खा लेती हूँ, मुझे तो दूसरी जेली तो लेनी ही पड़ेगी। अरे चंपा, मुझे एक आम वाली जेली देना। तो पहले मेरे वीडियो को 400 लाइक करो और मेरे कमेंट्स में 10 6 लिखो और दोस्तों से भी लिखने का हो, तभी ये सारा जेली मिलेगी। बस इतनी सी बात। अभी मैं 10 6 लिखती हूँ और दोस्तों आप लोग भी लाइक करके 10 6 कमेंट्स में लिखिए। चिंकी, तुमने तो बहुत सारा लाइक करके 6 कमेंट्स में लिख दिया है। ये लो अपना जेली। चंपा, तुम्हारे हाथ में जो जेली है वो भी दे दो। अभी तक मेरे वीडियो पर 400 लाइक नहीं हुआ है, इसलिए जेली नहीं दूंगी। दोस्तों जल्दी से 400